हेलो गाइस, आपके सामने लेके आ गए दो ब्लूटूथ स्पीकर 2026 के। बहुत तगड़े स्पीकर हैं। ये है बोटस्टोन 1800 90 वॉट का, और ये है जेब एक्शन 500 न्यूली लॉन्च्ड। ये है 100 वॉट का। तो इसका आज डिटेल में साउंड टेस्ट करेंगे, बेस टेस्ट करेंगे, और पता लगाएंगे कि दोनों में से कौन ज़्यादा पावरफुल है और किसकी ज़्यादा बेस है। तो मैं अभी साउंड टेस्ट करूँगा थोड़ा सा साइड में कोने में बैठ के, जिससे आपको बेस का अच्छे से वो लगे कि कैसे बेस आ रही है। तो आप अपना हेडफोन ज़रूर लगाएं, जिससे आपको पूरा अंदाज़ा लगे कि बेस कैसी आ रही है, किसकी ज़्यादा डीप और किसकी ज़्यादा पंची है। तो मैं साउंड टेस्ट शुरू करता हूँ। तो देख लीजिए, ये मैंने कंपैरिजन रखा है इन दोनों का, तो आप मज़ा लें। बस साउंड टेस्ट शुरू होता है अब। तो मैं अपने रूम के कोने में आ गया हूँ और मैं इसमें साउंड टेस्ट अभी चालू करूँगा। देखो, स्पीकर वहाँ रखे हैं, दोनों दोनों को एक एक करके बजाऊँगा, ठीक है। लाइट भी एक साथ सिंक हो रही है दोनों की। तो मैं लाइट बंद कर देता हूँ और आप ज़रा साउंड सुनो। पहले मैं बजाऊँगा जेब एक्शन 500 में, ठीक है। ये बेस टेस्ट है। वॉल्यूम रहेगी 95%। तो मैं गाना शुरू कर रहा हूँ। जेब एक्शन 500 बज रहा है इस टाइम। Check. तो अब मैं बोटस्टोन 1800 के अंदर यही गाना शुरू से बजाऊंगा, ठीक है। वॉल्यूम इसकी भी 95 ही रहेगी। तो गाना शुरू कर रहा हूं मैं। Check. अब जेब एक्शन 500 में बजेगा। तो अभी इसके अंदर एक और गाना बजाते हैं इन्हीं दोनों में। दूसरा मैं साउंड बदल रहा हूँ, ठीक है। तो हम फिर से इसमें दूसरा गाना बजाएंगे। वो लव मी सॉन्ग है एनसीएस की तरफ से। तो मैं पहले जेब एक्शन 500 में ही बजाऊंगा। तो गाना शुरू करते हैं। Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. प्लीज हेडफोन का यूज जरूर करें, जब आपको पता लगेगा अच्छे से इसका साउंड। This girl's a wonder. She loves me, yeah. She needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
अब बोटस्टोन 1800 में बजाएंगे, शुरू से बजाएंगे गाने को। Feeling invited, left home in West LA, I'm not excited. So uninspired, on my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder, she loves me as she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. तो देखा गाइस आपने इसका इंडोर टेस्ट दोनों का। तो मैं एक और गाना बदल रहा हूँ, दूसरा गाना लगाऊंगा मैं। ये है NCS का वारियर मॉर्टल फंक। तो सबसे पहले जैब एक्शन 500 में बजाऊंगा, शुरू से बजा रहा हूँ, ठीक है। अब बोटस्टोन 1800 में बजाएंगे, शुरू से ही गाने को। ज़ेब्रोनिक्स थोड़ा सा लाउड है इससे, क्योंकि वो 100 वॉट है। मान लो 90 से 100 में से 10% ज़्यादा लाउड है ज़ेब्रोनिक्स। वैसे तो दोनों की आवाज़ बढ़िया और बेस दोनों में तगड़ी है, और मुझे डीप बेस ज़्यादा लगते हैं ज़ेब्रोनिक्स में। अब एक और सॉन्ग बजा रहे हैं इसमें, लॉस्ट स्काई फियरलेस। फिर से ज़ेब्रोनिक्स के अंदर बजाएंगे पहले, फिर उसके बाद बोट में। अब बजाएंगे बोटस्टोन 1800 में। Fearless.
तो गाइज ये था इन दोनों का साउंड टेस्ट इंडोर में। तो मैं एक चीज़ बताऊंगा आपको, मैं इनके पास जाता हूं पहले। तो देखो ये आपका हर जगह काम आएगा, घर में भी बाहर भी। ये आपका सिर्फ घर के लिए, मैं सही बताऊं, मैंने बाहर भी आउटडोर में चलाया। इसकी बेस बाहर इतनी ज़्यादा फील नहीं होती जितनी इसकी होती है, घर में भी और बाहर भी इसकी होती है, पर इसकी घर में ज़्यादा होती है। और डीप 50 हर्ट्स तक जाता है, मैंने खुद चेक करा है इसको। और ये 60-80 हर्ट्स जाता है, ज़्यादा जाता नहीं, पर लेकिन बेस इसकी कम नहीं है, ये भी बहुत फाड़ू है। तो दोनों ही अच्छे हैं। ये 6000 का है, ये भी 6000 का है, बस फ़र्क है 10 वॉट का। ये 90 है, वो 100 है, तो यही फ़र्क होता है इनमें। और इसका एक आउटडोर टेस्ट भी लेके आऊँगा मैं, तो उसको भी ज़रूर देखना। और बस यही है, बस आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।